Hello students, welcome back. Children, we were discussing about the second chapter from our foundation course. There is the concept of diversity part 1. We'll just wind up with the topic today and soon I'll be coming with the next chapter. Children, we were studying about the different types of disabilities that people have. In the last lecture, we studied about visually handicapped people, right? Achha. Today's lecture, children, will just focus on orthopedically handicapped. Orthopedics are children, basically people who have limits in their physical movements and their physical activities. तो आपको जब भी आपके bones में कुछ defects आते हैं, या फिर the association of the physically handicapped that exists in Bangalore, they define orthopedically handicapped people are the people who have defects with or some causes deformity or it interferes in the normal functioning of the bones, muscles and the joints. So children, people who have deformed bones, muscles or joints would be actually referred to as orthopedically handicapped. Now the question arises, children, ki like what are the different causes for orthopedically handicapped people? The first one, children, it would be obviously congenital defects. Congenital defects, children, are nothing but the genetic defects. That means you have those problems during the time of birth. It might be sometimes during the time of birth injuries. So, delivery ke time pe bachcha agar kuch injuries wagera hote hain, brains ko kuch damage hoga. Yeah, for the other day I told you all how when a child is taken out during the time of delivery with the help of those forceps, it might have some extra pressure on the brain which can damage the brain, and the damages of the brain would actually result into some kind of handicap. People develop some deformities due to those injuries that are caused. Sometimes, children, orthopedically handicapped people, it could be due to the accidents that take place. So ye bhi ek reason ban sakta hai, chalo. Okay, now going ahead with that, children, some of the other causes that lead to orthopedically handicapped people is the side effects of harmful medicines. Jaise ki many people have a habit of taking some on the counter drugs which would be very dangerous during the times of pregnancy. So whenever women visit the doctor, they generally, before prescribing any medicines, they inquire about their pregnancy, or it could be due to might be their MC also. Now there is a disease, children, it could be tuberculosis, in short we refer to it as TB, if it's smallpox. Haan, to iski wajah se bachche log kuch orthopedic problems develop ho sakte. Now here, children, the different types of orthopedically challenged people, usme se first one would actually be referred to as polio. Now we are very much familiar with this word. Now it's actually in scientific terms known as poliomyelitis और इनफेंटाइल पैरालिसिस करके बोला जाता है इसको. ये अर्ली चाइल्डहुड में आपको ऑब्जर्व होता है. इसको कभी कभी हम लोग सिंपल टर्म्स में पोलियो वायरस करके बोला जाता है. बच्चों, अपने बॉडी के अंदर जो मोटो न्यूरॉन सेल्स होते हैं उसको डैमेज करने के बाद, या फिर इट माइट कॉज डैमेज टू योर स्पाइनल कॉर्ड लीडिंग टू पैरालिसिस. अच्छा, ज्यादातर मतलब हाउ डू यू अंडरस्टैंड लाइक वेदर समवन इज डेवलपिंग अ पोलियो, इट ऑल स्टार्ट्स विद अ फीवर, इट माइट बी अ लिटिल अमाउंट ऑफ हेडेक दैट पीपल गेट, यू माइट हैव अ स्टिफ नेक और स्टिफ बैक, मसल पेन्स होते हैं, चलो वीकनेस आएगा, एंड यू गॉट लॉस ऑफ सर्टन स्टोमेटिक बॉडी रिफ्लेक्सेस. ठीक है, बट प्रेजेंटली चिल्ड्रन द गवर्नमेंट विद इट्स वेरियस इनिशिएटिव्स दैट दे हैव लॉन्च्ड, वी हैव ऑलमोस्ट control polio due to the polio vaccine. Now children, that's the first type of orthopedically handicapped people. The second one, children, is referred to as cerebral palsy. So what is cerebral palsy, children? It's basically caused due to damage to the motor areas of the brain during pregnancy to the fetus. Matlab kya hoga bachcho, pregnancy ke time pe woman ke coke mein bachcho jo fetus, मतलब जो एम्ब्रियो होता है, जो बच्चा फॉर्म होते रहता है, उसके ब्रेन को अगर बच्चों कुछ डैमेज हो गया, उसके ब्रेन के जो मोटर्स होते हैं, बच्चों न्यूरॉन्स होते हैं,
या फिर इट माइट बी एट द टाइम ऑफ बर्थ और इट माइट बी ड्यूरिंग द टाइम ऑफ इन्फेंसी, दैट्स व्हेन अ चाइल्ड इज वेरी स्मॉल. प्रेगनेंसी के टाइम पे चिल्ड्रन, आई होप यू आर अवेयर, व्हेनेवर यू गो टू टेक आउट एन एक्सरे वहां पे लिखा रहता है बच्चों दरवाजे पे कि लाइक प्रेग्नेंट लेडीज आर नॉट अलाउड इनसाइड, क्योंकि बच्चों को जो रेडिएशन निकलता है एक्सरे मशीन से दैट कुड ऑल्सो डैमेज द चाइल्ड दैट इज ग्रोइंग इन द वूम. या फिर बर्थ के टाइम पे बच्चों कभी ऑक्सीजन का शॉर्टेज होता है तो उसकी वजह से भी बच्चे के ब्रेन सेल्स डैमेज होते हैं विच वुड एक्चुअली रिजल्ट इन टू सेरेब्रल पल्सी. या फिर प्रेगनेंसी के टाइम पे मम्मी को अगर जर्मन मिजल्स होते हैं तो उसकी वजह से भी फीटस के ब्रेन सेल्स को डैमेज होता है. या फिर हाइड्रोसिफिलिस ड्यूरिंग इन्फेंसी, दैट कुड बी शॉर्टेज ऑफ वॉटर दैट एग्जिस्ट इन द बॉडी दैट कैन ऑल्सो डैमेज द ब्रेन सेल्स. ज्यादातर सेरेब्रल के पल्सी के विक्टिम्स बच्चे लोग मेंटली रिटार्डेड होते हैं. आप इनके फेस को देखोगे तो ऐसे बच्चों को हम लोग कभी जनरली मती मंद करके भी बुलाते हैं. सो दे आर एक्चुअली द विक्टिम्स ऑफ सेरेब्रल पल्सी. ओके, नाउ इफ यू जस्ट वॉन्ट टू सी हाउ दिस पीपल दे लुक, यू माइट जस्ट गूगल आउट फॉर सम पिक्चर्स. आप गूगल पे जाके सिर्फ टाइप भी करोगे सेरेब्रल पल्सी, यू वुड एक्चुअली गेट लॉट्स ऑफ इमेजेस विच एक्चुअली शो यू what exactly these patients they look like. Tisra aata hai spina bifida. Now, so this terrific word children, you need to digest them a bit because we are common students, not so much well versed with the scientific words that we have. These are all medical terms children that we have. बच्चों जब आपका वर्टेब्रल कॉलम होता है, आपका बैकबोन जो होता है बच्चों, उसमें जब बर्थ के साथ में कुछ डिफेक्ट्स मिलते हैं तो उसको स्पीना बिफिडा करके रिफर किया जाता है. स्पाइनल कॉर्ड इट produces some perilous problems. और ज्यादातर बच्चे लोग जो vertebral columns की problems होते हैं, they might result into paralysis, right? अच्छा, partial paralysis होता है बच्चे लोग, या फिर there is total loss of urinary bladder control. Some people are not able to control their urine. मतलब आपको जब urinate करना होता है बच्चे लोग, तो spina bifida का problem रहेगा, तो आप control नहीं कर पाओगे, तो loss of urinary bladder control. मतलब your urine would totally pass out without you being able to control it. Now the children who are the victims of spina bifida become mentally retarded. So again, another variety of mentally retarded people, children. Fourth wala children, it's referred to as epilepsy. Ek type ka neurological disorder hota hai chalo. Epilepsy ke jo patients hote hai, mariz hote hai, they get those attacks which are called as seizures. अपने नॉर्मल टर्म्स में शायद सुना रहेगा कि लाइक फीट आना बोलते हैं उसको ना, या फिर मिर्गी आना बोलते हैं. आप बैठे रहते हो, सडनली आजू बाजू में कोई ऐसे बिहेव करता है, फॉर एग्जांपल लाइक दोस कॉन्वल्शंस दे डेवलप, दे स्टार्ट जर्किंग, मतलब फॉर एग्जांपल शेकिंग, स्टिफनेस आता है बच्चे लोग, टंग बाइटिंग. तो आपको पता है बच्चे लोग कभी सडनली वो मिर्गी आते तो फिर वो टंग को बहुत प्रोटेक्ट करना पड़ता है क्योंकि दांतों के बीच में बच्चे लोग अगर फंस गया तो यू कैन कट आउट योर टंग. सेंसरी चेंजेस भी होते हैं बच्चे लोग. अच्छा, सवाल ये आता है कि लाइक इसके कॉजेस क्या होते हैं, तो वापस से भाई चलो बर्थ के टाइम पे ब्रेन को जो डैमेज होता है वो इट्स कुड बी द मोस्ट कॉमन कॉज. या फिर मेटाबॉलिज्म डिस्टर्बेंसेस, मतलब सम प्रॉब्लम्स विद योर स्टमक डाइजेशन एंड ऑल, इन्फेक्शन की वजह से, टॉक्सिन्स की वजह से, वैस्क्यूलर डिस्टर्बेंसेस इन द ब्लड वेसल्स, हेड इंजुरीज, या फिर ब्रेन में कोई ट्यूमर आता है उसकी वजह से. अच्छा, नाउ वी नीड टू नो दैट चिल्ड्रन एपिलेप्सी दैट वी आर टॉकिंग अबाउट, it never affects the intelligence of a person. आपको अगर मिर्गी आते, फीट आते, बच्चों इसकी वजह से आपका इंटेलिजेंस बिल्कुल भी अफेक्ट नहीं होता. ओके, बस उनका कॉन्फिडेंस थोड़ा कम होता है एंड दे कुड नॉट कॉन्सेंट्रेट ऑन सम प्रोडक्टिव एक्टिविटीज क्योंकि सडनली उनको ये सीजर्स आते हैं. एंड लास्टली चिल्ड्रन वी गॉट डिस्ट्रॉफी. डिस्ट्रॉफी का मतलब होता है मस्कुलर डिस्ट्रॉफी, मसल डिस्ट्रॉइंग डिजीज इनहेरिटेड बाय अ पर्सन. मतलब आपके मसल्स, आपने देखा रहेगा कभी किसी के बॉडी में सडनली फॉर एग्जांपल के कुछ लम्स वगैरह डेवलप होते हैं, आपके हाथ में, आपके पैर में कुछ ऐसे ट्यूमर्स वगैरह दिखाई दे सकते हैं. अच्छा, इट्स प्रोग्रेसिव नॉन डेवलपमेंट ऑफ स्केलेटल मसल्स ऑन बोथ साइड्स ऑफ द बॉडी. ओके, तो मतलब मसल्स खराब हो जाते हैं अपने बॉडी के अंदर, तो नाम ही दिया चलो इसको डिस्ट्रॉफी. अच्छा, नाउ ऑल दोज डिजीजेस दैट वी स्पोक अबाउट चिल्ड्रन, द क्वेश्चन अराइजेस कि लाइक व्हाट आर द डिफरेंट ट्रीटमेंट्स दैट आर अवेलेबल फॉर दिस. अच्छा, हियर चिल्ड्रन, दिस पीपल आर रिहैबिलिटेड विद द हेल्प ऑफ फिजियोथेरेपी. अच्छा, आधे से ज्यादा ऑर्थोपेडिक डिफेक्ट्स जो होते हैं बच्चों, दे कुड बी करेक्टेड बाय सर्जरी या फिर स्पेसिफिक एक्सरसाइजेस.
जैसे कि आर्टिफिशियल लिम्स यूज किए जाते हैं फॉर प्रॉपर मूवमेंट. पोलियो को हम लोग वैक्सीनेशन देके चाइल्डहुड में उसको अवॉइड कर सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं. गवर्नमेंट या फिर एनजीओस होते हैं बच्चों लोग, दे शुड एडुकेट द पब्लिक फॉर द प्रिवेंशन एंड द ट्रीटमेंट ऑफ दिस ऑर्थोपेडिक रिलेटेड डिजीज, राइट. अच्छा, तो विजुअली हैंडीकैप्ड चिल्ड्रन, देन वी ऑल्सो हैव दोज ऑडिटोरियली हैंडीकैप्ड. ये क्या था? ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप्ड. एंड देन इसका जो लास्ट वाला आता है चिल्ड्रन कैटेगरी, इसको हम लोग बोलते हैं मेंटली चैलेंज्ड पीपल. मेंटली चैलेंज्ड मतलब क्या? सिंपल टर्म्स में बोलने का रहेगा बच्चों, तो इसको हम लोग पागल बुलाते हैं. ही इज इनकेपेबल टू थिंक एंड एक्ट रैशनली, क्योंकि उनका थिंकिंग पावर बच्चों ब्लॉक हो जाता है. इट माइट बी ड्यू टू द मेंटल कॉन्फ्लिक्ट या फिर इंटेलेक्चुअली ऐसे लोग मच्योर्ड नहीं होते. सवाल आता है कि कौन कौन से लेवल के मेंटली चैलेंज लोग मिलेंगे आपको. सो मेंटली रिटार्डेड, लर्निंग डिसेबिलिटी, मेंटल डिसऑर्डर, ऐसे कुछ अलग अलग वेरिएशन आते हैं इसके. सो लेट्स हैव अ लुक एट चिल्ड्रन व्हाट आर द मेंटली रिटार्डेड और चैलेंज्ड पर्सन. अच्छा, आपने एक वर्ड सुना हुआ है बच्चों लोग, जिसको हम लोग बोलते हैं आई क्यू लेवल. आई क्यू विच एक्चुअली स्टैंड फॉर इंटेलिजेंस क्वेश्चन, मतलब आप कितना थिंक कर सकते हो, आप कितना रीजनिंग कर सकते हो. अच्छा, अभी ये जो मेंटली रिटार्डेड लोग होते हैं बच्चों, उनका आईक्यू लेवल 70 से कम आएगा. अभी उसके अंदर भी कुछ अलग अलग टाइप के पागल लोग मिलेंगे आपको. एक जिनको हम लोग बोलते हैं माइल्ड मेंटल रिटार्डेशन, मतलब ये थोड़े से मीडियम टाइप के पागल लोग होते हैं. इनका आईक्यू लेवल बच्चों लोग 55 से 69 के बीच में आता है. अब बोले सर कौन से मशीन से पता चलता है आईक्यू? तो चलो इसके लिए कुछ एप्टीट्यूड टेस्ट होते हैं, आपको कुछ क्वेश्चंस वगैरह पूछ के वो लोग पता करते कि लाइक आपका आईक्यू लेवल कितना है, राइट. अच्छा, फिजिकली ऐसे लोग दिखते वक्त आपको नॉर्मल दिखेंगे, लेकिन आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि एक्चुअली थोड़े से मंद होते हैं, पागल होते हैं लोग. दे आर कैपेबल ऑफ स्टडिंग अप टू प्राइमरी लेवल, लेकिन सेकेंडरी लेवल पे जाके उनको पढ़ना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है. अच्छा, नाउ इट इज एडवाइजेबल दैट दीस पीपल और दिस पर्सन शुड बी ट्रेन्ड फॉर सिंपल ओकेशनल, जैसे कि क्राफ्ट वगैरह, ये सब चीजों में उनको हम लोग ट्रेन कर सकते हैं, क्योंकि जहां पे ज्यादा आईक्यू लेवल की जरूरत नहीं पड़ती. तो ये होते हैं मीडियम टाइप के पागल लोग. दूसरे आते बच्चे लोग मॉडरेट मेंटल रिटार्डेशन, मतलब उससे और थोड़े ज्यादा लेवल के पागल रहते हैं लोग. पर्सन्स विथ मॉडरेट मेंटल रिटार्डेशन, इनका आईक्यू लेवल बच्चे लोग 35 से लेकर 54 के बीच में आएगा, और ये लोग प्राइमरी लेवल का स्टडीज भी नहीं कर सकते. ये लोग थोड़े से सिंपल टास्क दे कैन बी अंडरटेकन, लेकिन फिर किसी न किसी को उनको सुपरवाइज करना पड़ता है, राइट. अच्छा, फिर आते हैं सीवियर मेंटल रिटार्डेशन, मतलब ये थोड़े हाई लेवल के पागल लोग होते हैं. इनका आईक्यू लेवल 20 से लेकर 34 के बीच में आएगा, इनको तो एकदम क्लोजली सुपरवाइज करना पड़ता है, एंड दिस पीपल कैन नॉट बी एजुकेटेड. अच्छा, इन ये लोग जॉब्स नहीं कर सकते, क्योंकि आप इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं दे सकते, एंड दे आर वेरी ऑफन रेस्टलेस, और इनके अंदर कुछ फिजिकल डिफेक्ट्स भी मिल सकते हैं, ओके. और एक लास्ट वाला आता है बच्चों लोग प्रोफाउंड मेंटल रिटार्डेशन, यानी एकदम हाई लेवल के पागल लोग. इनका आईक्यू लेवल बच्चों लोग 20 से भी नीचे आता है, मतलब ये लोग बॉडी से कितने भी बड़े हो जाए, इनके दिमाग का उम्र बच्चों लोग 3 साल तक ही रहता है. एंड दे हैव लॉट्स ऑफ फिजिकल डिफेक्ट्स, और कॉम्प्रिहेंड नहीं कर सकते लोग, उनको सिखाना ऑलमोस्ट डिफिकल्ट होता है बच्चों लोग, लेकिन दे नीड टू बी क्लोजली सुपरवाइज्ड, ओके. नाउ व्हाट आर द डिफरेंट मेडिकल ग्राउंड्स ऑन विच यू हैव दिस मेंटली रिटार्डेड पीपल? तो एक जिसको हम लोग बोलते हैं क्रेटिनिज्म. व्हाट इज क्रेटिनिज्म चिल्ड्रन? दिस इज अ सीवियर कॉन्जेनिटल थायराइड डेफिशिएंसी ड्यूरिंग चाइल्डहुड, मतलब बचपन में जब आपको थायराइड का डेफिशिएंसी महसूस होता है, तो दिस कुड एक्चुअली लीड टू मेंटल डेफिशिएंसी. इसको हम लोग ड्वार्फिज्म करके भी बोलते हैं, जहां पे आपका जो स्केलेटन होता है ना, चलो आपके बोन्स, वो ग्रो नहीं करते और मच्योर नहीं होते, और क्योंकि उसकी वजह से फिर आपका ब्रेन भी ग्रो नहीं करता, एंड देन यू आर मेंटली रिटार्डेड, और आपके ब्रेन्स फुल्ली डेवलप नहीं होते. तो क्रेटिन्स का एक्सटर्नल डोज देके, थायरोक्सिन का डोज देके, ये बच्चों के अंदर चाइल्डहुड में ही इसको कंट्रोल किया जा सकता है. एक दूसरा आता है चिल्ड्रन, दैट इज कॉल्ड एज द डाउन सिंड्रोम. आपने सुना रहेगा बच्चों लोग, हमारे ह्यूमन बीइंग्स के बॉडी में 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं. तो इसको अगर आप देखोगे डिटेल में, तो इट फॉर्म्स 46 डिफरेंट
क्रोमोसोम्स 23 पेयर्स. अभी डाउन सिंड्रोम के जो लोग होते हैं, जो लोग उनके अंदर 46 के जगह पे 47 क्रोमोसोम्स मिलते हैं, मतलब एक एक्स्ट्रा आ जाता है बच्चों लोग. अच्छा, उनका जो 21st क्रोमोसोम होता है बच्चों लोग, वहां पे एक एक्स्ट्रा सेल मिल जाएगा, तो वहां पे दो क्रोमोसोम्स की जगह पे वहां पे तीन क्रोमोसोम्स मिल जाते हैं. तो दैट्स कॉल्ड एज अ वेरी अनयूजुअल पेयर. अच्छा, तो इसको कभी कभी मेडिकल टर्म्स में ट्राइसोमी करके बोला जाता है. अच्छा, जो डाउन सिंड्रोम के शिकार होते हैं बच्चों लोग, ऐसे बच्चों को यू वोंट बी एबल टू करेक्ट दिस आउट, क्योंकि दिस इज फॉर्म विद बर्थ. अच्छा, ये ज्यादातर डाउन सिंड्रोम के लोग है ना, दिखने में सेम होते हैं. उनके फेस है ना बच्चों लोग एकदम फ्लैट होते हैं, एलमंड शेप के आईज आएंगे. उनका टंग बच्चों लोग हमेशा मुंह से थोड़ा सा बाहर निकला हुआ रहता है. अच्छा, उनका मसल्स थोड़े पुअर होते हैं, उनके हाथ थोड़े शॉर्ट हो सकते हैं, ब्रॉड होते हैं हाथ, एंड पाम में बच्चों लोग थोड़ा सा क्रीज डेवलप होता है. ओके, और उनके फिंगर्स भी जनरली कर्व्ड होते हैं. कभी आप ऐसे बच्चों को ऑब्जर्व करोगे, ऐसे पेरेंट्स कभी कभी ऐसे स्पेशल स्कूल्स में भेजते रहे, तो आप देख सकते हो ऐसे बच्चों को. देन चिल्ड्रन, द नेक्स्ट वन दैट्स रिफर्ड टू एज हाइड्रोसिफिलिस. व्हाट इज हाइड्रोसिफिलिस चिल्ड्रन? इट बेसिकली फॉर्म्स लाइक आपके ब्रेन, मतलब जब आप छोटे रहते हो, बेबी के ब्रेन के अंदर बच्चों लोग एक सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड इकट्ठा होता है, एबनॉर्मली एक्यूमुलेट करता है बच्चों लोग, और उसकी वजह से द फंटनल्स हैव नॉट येट क्लोज, द हेड बल्जेस इन रिस्पॉन्स टू द इंक्रीज प्रेशर, मतलब हेड आपका थोड़ा बड़ा होता जाएगा बच्चों लोग, एंड द फ्लूइड एक्यूमुलेशन कॉम्प्रेसेस एंड डैमेजेस द डेलिकेट टिश्यूज ऑफ द नर्वस सिस्टम, और इसकी वजह से फिर ये मेंटली रिटार्डेड होते हैं. तो हाइड्रोसिफिलिस मतलब बच्चों लोग आपका सिर कुछ बहुत ही ज्यादा बड़ा हो जाएगा, याद रखना, मतलब यू लुक वेरी स्मॉल बट योर हेड वुड बल्ज आउट वुड एनीथिंग लाइक. माइक्रोसिफिलिस बच्चों इसका उल्टा होता है, मतलब एबनॉर्मल स्मॉल हेड, मतलब कुछ एकदम ही छोटा सा सिर हो जाएगा बच्चों लोग, आपका बॉडी एकदम बड़ा और सिर एकदम छोटा हो जाता है. इसके वजह, इसके पीछे रीजन क्या होता है बच्चों लोग, वक्त से पहले आपका जो स्कल होता है बच्चों लोग, फंटनल्स उसके क्लोज हो जाते हैं, और उसकी वजह से आपका सिर ग्रो नहीं कर पाता है, और ब्रेन बच्चों लोग फिर अंदर से ग्रो नहीं कर पाएगा, तो उसकी वजह से मेंटली रिटार्डेड हो जाते हैं लोग. ओके, सो हाइड्रोसिफिलिस इज लाइक लार्ज हेड, माइक्रोसिफिलिस इज स्मॉल हेड. देन वी ऑल्सो हैव चिल्ड्रन व्हाट इज कॉल्ड गैलेक्टोसीमिया. गैलेक्टोसीमिया चिल्ड्रन, इट्स अ केस ऑफ मेंटल रिटार्डेशन ड्यू टू सम बायोकेमिकल डिफेक्ट्स इन द बॉडी ऑफ द चाइल्ड. तो बॉडी के अंदर कुछ बायोकेमिकल डिफेक्ट्स होते हैं, उसकी वजह से गैलेक्टोसीमिया डेवलप हो जाएगा. अच्छा, व्हाट आर द कॉजेस ऑफ मेंटल रिटार्डेशन चिल्ड्रन? सबसे पहला तो आपको पता है, इट्स ड्यू टू दोस हेरिडिटरी फैक्टर्स, मतलब आपको पेरेंट्स की वजह से मिल जाएगा. अच्छा, थायराइड ग्लैंड, बहुत सारे लोगों को थायराइड का प्रॉब्लम रहता है, फिर इट कुड बी बायोकेमिकल डिफेक्ट्स एज वेल. अच्छा, ड्रग्स की वजह से हो सकता है, फिर प्रेगनेंसी के टाइम पे एक्सरेज गलती से भी नहीं बचलो आजू बाजू में भी. पुराने जमाने में आपने देखा रहेगा कि लाइक व्हेनेवर दे हैड दोस एक्लिप्स आता था, ग्रहण लगता है, तो प्रेग्नेंट लेडीज बाहर नहीं निकलते. उसके पीछे का मेन रीजन क्या होता है बच्चों लोग, क्योंकि जो अल्ट्रावायलेट रेज आते हैं नीचे, उसकी वजह से कोक में पलने वाला जो बच्चा रहता है बच्चों लोग, वो डैमेज होता है. अभी उसको कुछ रिलीजन का रीजन जोड़ा जाता है कि बाहर आओगे तो फिर भगवान का प्रकोप हो जाएगा, देवी का प्रकोप होगा, ये सब डराने के लिए रहता है बच्चों लोग, क्योंकि आप गांव के औरत लोगों को बोलोगे कि लाइक अल्ट्रावायलेट रेज नीचे आते हैं, तो फिर उनको मतलब दे डोंट नो व्हाट इज अल्ट्रावायलेट रेज एंड दे माइट नॉट लिसन टू यू, सो यू जस्ट मिक्स सम रिलीजन एंड देन दे फॉलो इट स्ट्रिक्टली. अच्छा, इन्फेक्शंस एंड डिजीजेस ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. प्रेगनेंसी के टाइम पे कोई बीमारी, जैसे कि जर्मन मिजल्स के बारे में बताया था, कोई टाइप का इन्फेक्शन विच माइट कॉज सम प्रॉब्लम टू द चाइल्ड, या फिर बर्थ के टाइम पे ब्रेन को अगर कुछ इंजुरी होता है, उसकी वजह से भी मेंटली रिटार्डेड बच्चा पैदा हो सकता है. ओके, अभी सवाल आते हैं कि ये सबका ट्रीटमेंट क्या होता है. तो जैसे कि आई टोल्ड यू अबाउट, अभी अभी हमने क्रेटिनिज्म की बात की थी, तो क्रेटिनिज्म के डोजेस वगैरह दिए जाते हैं, थायरोक्सिन के डोजेस दिए जाते हैं अर्ली चाइल्डहुड. बहुत सारे केसेस में कैसे वी आर नॉट एबल टू, मतलब ये सब चीजों को पता करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, वी आर नॉट डायग्नोसिंग दिस थिंग्स, एंड इफ इट्स लेट देन इट विल बी वेरी डिफिकल्ट to prevent these problems from happening children. Okay, now so यहाँ पे हम लोग एक ही बात बोल सकते हैं बच्चों लोग, that prevention is the best way to control mental retardation. और ज्यादातर बच्चों लोग, मुझे लगता है public के बीच में awareness होना चाहिए कि बच्चे mentally retarded क्यों होते हैं,
जैसे कि प्रेग्नेंट मदर्स को इतना तो होना चाहिए बच्चों के लिए हार्मफुल ड्रग्स नहीं लेने हैं, प्रेगनेंसी के टाइम पे एक्सरेज नहीं निकालने हैं। अच्छा, डाउन सिंड्रोम जो होता है बच्चों, उसको प्रेगनेंसी में ही डिटेक्ट किया जाता है, मतलब कोख में पलने वाला जो बच्चा रहता है, फीटस रहता है, उसके अंदर बच्चों डाउन सिंड्रोम रहेगा ना, वो जो अभी मैंने बोला 47 क्रोमोसोम्स वो रहेगा, तो कभी कभी हम लोग वैसे बच्चों के प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करते हैं, यानी फिर बच्चे को अबॉर्ट किया जाता है, क्योंकि ऐसे बच्चा जन्म लेके भी फिर आगे जाके उसको प्रॉब्लम ही होने वाले हैं। सो अगर एडवांस में पता चलता है बच्चों, मतलब 24 वीक से पहले ही, तो फिर दे कुड बी अबॉर्टेड या फिर प्रेगनेंसी को टर्मिनेट किया जाता है। बहुत सारे बच्चों को रिहैबिलिटेट किया जाता है बच्चों, जो माइल्ड या फिर मॉडरेट मेंटली रिटार्डेड लोग होते हैं, ऐसे बच्चों के लिए कुछ स्पेशल स्कूल्स होते हैं, एजुकेशन स्कूल्स फॉर मेंटली चैलेंज्ड, ओके, एंड पेरेंट्स शुड बी मेड अवेयर ऑफ दिस एग्जिस्टिंग फैसिलिटीज। सवाल ये आते हैं कि लाइक हाउ कैन सिटीजन्स हेल्प लाइक दिस पीपल, व्हाट डू यू फील चिल्ड्रन, आर वी सपोज टू शो सम सिंपथी या फिर एम्पथी? तो आई वुड एक्चुअली एडवाइज यू टू गो फॉर सम एम्पथी, दैट इज एक्सेप्ट दिस पीपल एज दे आर। तो इनको पहले बच्चों हम लोग अपंग बुलाते थे, लेकिन या फिर उनको हैंडीकैप बोला था, इट्स अ काइंड ऑफ डेरोगेटरी वर्ड चिल्ड्रन दैट वी हैव, एंड इट्स लाइक इंसल्टिंग देम, सो गवर्नमेंट हैज कम अप विद अनदर वर्ड, जहां पे उनको अपंग बोला जाता था, अभी उनको दिव्यांग करके बोला जाता है, सो दे आर नॉट हैंडीकैप, दे आर स्पेशल पीपल, स्पेशल चिल्ड्रन, उनके पेरेंट्स जो होते हैं उनको हम लोग स्पेशल पेरेंट्स, स्पेशल मदर्स, स्पेशल फादर्स बुला सकते हैं। अच्छा, और एक बात बच्चों, जो मेंटली चैलेंज लोग होते हैं उनके कैपेबिलिटीज को अप्रिसिएट करना बहुत जरूरी होता है। अच्छा, हर एक बिजनेस में, हर एक इंडस्ट्री में, पैकिंग इंडस्ट्रीज होते हैं बच्चों, पैकेजिंग का जो पूरा सेक्टर आता है, होटल इंडस्ट्री होता है, किचन हेल्पर्स होते हैं, सिंपल टेलरिंग जॉब्स होते हैं, ऐसे जॉब्स में मेंटली चैलेंज लोगों को हम लोग एम्प्लॉय कर सकते हैं। और नॉर्मल स्कूल्स में भी ऐसे बच्चों को थोड़ा इंक्लूसिव एजुकेशन देने की जरूरत है, जैसे कि कुछ स्कूल्स होते हैं जो जानबूझ के ऐसे बच्चों को अपने स्कूल्स में एडमिशन देते हैं, एक आध क्लास रहेगा जहां पे एक आध बच्चा जो मेंटली रिटार्डेड है उनको हम लोग मेन स्ट्रीम स्कूल्स में पढ़ाते हैं, इट्स लाइक अ इंक्लूजन प्रोग्राम दैट वी हैव, इनके लिए हम लोग कुछ सेमिनार्स ऑर्गेनाइज कर सकते हैं बच्चों लोग। अच्छा, फिर ऐसे बच्चों को हम लोग कुछ फाइनेंशियल असिस्टेंस दे सकते। एंड फाइनली चिल्ड्रन, वी कम अक्रॉस व्हाट्स नोन एज द लर्निंग डिसेबल्स। लर्निंग डिसेबल्स मतलब बच्चों लोग आपके जैसे लोग जो ठीक से पढ़ नहीं पाते हैं, हम लोग सर ये डिसेबिलिटी तो फिर सब में है, इट्स लाइक सिम्टम्स ऑफ मेंटल रिटार्डेशन में लर्निंग डिसेबिलिटी ये सबसे प्रोमिनेंट सिम्टम माना जाता है। अच्छा, द डिफरेंस बिटवीन मेंटली रिटार्डेड एंड लर्निंग डिसेबल्स इज दैट ऑफ इंटेलिजेंस। तो लर्निंग डिसेबल्स में इंटेलिजेंस का शॉर्टेज आएगा यहां पे, नॉर्मल इंटेलिजेंस बट अनेबल टू लर्न बिकॉज ऑफ सम सेंसरी मोटर एंड न्यूरल डेफिशिएंसीज, ओके, उनको फिर स्पेशल अटेंशन देने की जरूरत पड़ती है यहाँ पे। अच्छा, जरा देख लेते कौन से टाइप के लर्निंग डिसेबल्स होते हैं। एक चिल्ड्रन, वी हैव हर्ड अबाउट इट, एंड दैट्स नथिंग बट डिसलेक्सिया। अभी जैसे डिसलेक्सिया का वर्ड आता है तो चिल्ड्रन सून और लेटर यू विल रियलाइज अबाउट दैट ईशान, तारे जमीन पर, उसका जो प्रॉब्लम था बच्चों, उसको हम लोग डिसलेक्सिया करके बोलते हैं। मतलब ऐसी बीमारी में बच्चों लोग, योर ब्रेन इज नॉट एबल टू ट्रांसलेट दोस इमेजेस विच आर रिसीव्ड थ्रू योर आईज इनटू अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज। मतलब आपके आईज को दिखेगा लेकिन फिर वो आईज से लेकर आपके ब्रेन तक जाके जो प्रोसेसिंग होता है ना, वो नहीं हो पाता। वो लोग वर्ड्स को भी ठीक से समझ नहीं पाते हैं, सिंबल्स को समझ नहीं पाते हैं, मतलब उनके पूरे के पूरे ब्रेन का जो ऑर्गेनाइजेशनल पैटर्न होता है बच्चों, वो डिस्टर्ब रहता है। उनका एबिलिटी टू रीड एंड राइट, काउंटिंग इज नॉट पॉसिबल। अब देखो कि वो ईशान को कैसे डांसिंग लेटर्स दिखते रहते हैं, जैसे बच्चों आप उनको बोलोगे कि हाँ ये डी है, तो वो लोग बोलते हैं हाँ ठीक है सर, हमें समझ गया ये डी है, तो डी और बी का डिफरेंस पता नहीं चलता है, डब्ल्यू और एम ऐसे क्यों होता है, या फिर जब आप उनको बोलोगे सी तो वो लोग उल्टा सी ड्रॉ करते हैं ऐसे, या फिर वेन यू टेल देम टू राइट डॉग, क्या बोला आपने उनको, राइट डॉग, तो सो दे एंड अप राइटिंग गॉड, मतलब वो लोग रीजनिंग नहीं कर सकते बच्चों लोग, या फिर उसी वर्ड को बॉग या फिर गॉड करके बनाया जा सकता है। अच्छा, दूसरा मेंटल डिसऑर्डर, सम इंडिविजुअल सफर फ्रॉम इमोशनल बिहेवियरल डिसऑर्डर्स एंड दे आर मेंटली हैंडीकैप्ड चिल्ड्रन, इट्स ड्यू टू द मैल फंक्शनिंग ऑफ द ब्रेन। मेंटल डिसऑर्डर मीन्स पुअर मेंटल हेल्थ और मेंटल सिकनेस। So I think various types of behavior and emotional problems that they face. Achha.
मेंटल डिसऑर्डर बच्चों दो टाइप के होते हैं, एक को हम लोग बोलते हैं साइकोसिस और दूसरा होता है बच्चों न्यूरोसिस। साइकोटिक पर्संस दे लूज देयर रीजनिंग सेंस, मतलब उनको रीजनिंग समझ में नहीं आता। जैसे कि आपने एक वर्ड सुना हुआ है स्किजोफ्रेनिया, स्किजोफ्रेनिया चिल्ड्रन इट्स लाइक कंटिन्यूस डेल्यूजन्स एंड हेलुसिनेशंस, मतलब उनको जो दिखते रहते हैं हम लोग कुछ इमेजिन करते रहते हैं ना, मूवीज में आपने देखा हुआ है स्किजोफ्रेनिया करके बोला जाता है। एक दूसरा आता है जिसको हम लोग बोलते हैं न्यूरोसिस, माइल्ड मेंटल डिसऑर्डर चिल्ड्रन, इट्स ड्यू टू अगेन मैल फंक्शनिंग ऑफ द ब्रेन। और आपने सुना हुआ चलो स्प्लिट पर्सनैलिटी, एक ही टाइम पे उसके अंदर कोई दूसरा मतलब आत्मा वगैरह जैसे बढ़ जाएगा ना, इट्स नथिंग टू डू चिल्ड्रन विद घोस्ट एंड द स्पिरिट्स, दिस इज समथिंग प्योरली साइंटिफिक। जैसे कि आपने अपरिचित मूवी वगैरह देखा रहेगा, इट्स अ केस ऑफ स्प्लिट पर्सनैलिटी चिल्ड्रन। अच्छा, अभी ज्यादातर कॉजेस चलो हेरिडिटरी होते हैं, तो एनवायरमेंटल फैक्टर्स कुड ऑल्सो बी रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट। ठीक है, सो वी नीड टू टेक प्रॉपर प्रिवेंशन सो दैट दिस प्रॉब्लम्स आर अवॉइडेड। तो ट्रीटमेंट एंड प्रिवेंशन बच्चों लोग, यहाँ पे साइकोसिस को ट्रीट करना ऑलमोस्ट लाइक बहुत डिफिकल्ट होता है, लेकिन न्यूरोसिस को हम लोग थोड़ा सा ट्रीट कर सकते हैं मेडिकेशन के जरिए, साइकोथेरेपीज होते हैं बच्चों लोग। हाँ, लेकिन फिर वो पर्सन कितना इंटरेस्ट है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। इट्स इजी टू ट्रीट फिजिकल डिसऑर्डर चिल्ड्रन, बट इट्स वेरी डिफिकल्ट टू ट्रीट मेंटल पेशेंट्स। ओके, तो पेरेंट्स को जो एडुकेट करना ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है बच्चों वहां पे, एंड दे शुड बी ट्रेन टू टेक केयर ऑफ सेंसिटिव चिल्ड्रन टू प्रिवेंट मेंटल डिसऑर्डर्स, राइट। अच्छा, नाउ दैट फॉर्म्स चिल्ड्रन। फाइनली आई वुड जस्ट लाइक टू एंड इट विद द सोशली हैंडीकैप्ड पीपल। सोशली हैंडीकैप्ड मतलब जो लोग एंटी सोशल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होते हैं ऐसे बच्चों को हम लोग सोशली हैंडीकैप बुलाते हैं, मतलब दे डू नॉट फॉलो दो सोशल रूल्स। और उनका बिहेवियर आपको पता चलो हम लोग मतलब वॉट एवर यू डू, द वे यू वॉक, द वे यू टॉक, द वे यू स्माइल, द वे यू लाव, ये सबके लिए हम लोग कुछ लिमिटेशन फॉलो करते हैं बिकॉज वी आर पार्ट ऑफ अ सोसाइटी। आपका मन करता है बच्चों लोग, आपको पता है एक बच्चों को आप रोते हुए देखोगे, दे क्राई द वे दे वॉन्ट, दे कुड लाई डाउन, दे कुड स्टार्ट पैडलिंग द लेग्स एंड ऑल, बट वेन यू ग्रो अप चिल्ड्रन हाउ डू वी क्राई, मतलब नो मेकिंग साउंड, यू कैनॉट मेक फेसेस वेल क्राइंग, you don't even allow your tears to fall down na, you just catch them up before your eyeliner। acha yahan pe bachcho log hota kya, lekin aapne ek chote bachcho ko dekha rahega, wo log jaise chahe waise they throw the tantrums। acha lekin bade ho ke agar aap ye baat karoge to fir kaise, fir logon ko lagta hai ki are matlab he is abnormal, pagal hai bolte। jaise ki ek bachcha ho to theek hai, lekin movie dekhte waqt agar matlab aap apne baju mein kisi ko rote hue dekhoge to fir aap uske upar haste ho, why, because he is crying, that behavior is not normal children, right। acha to isme pehla category aata hai children, it's referred to as delinquents। delinquents are below the age in the sense ki like yahan pe unka age bachcho imagine kar lo na, matlab 4-5 saal ke niche ka hi dimag rahega unka। socially undesirable acts, acha kya kya hota hai dekho। pehla truancy, ट्रुएंसी का मतलब क्या होता है, स्टेइंग अवे फ्रॉम स्कूल विदाउट परमिशन। स्कूल रहेगा ये तो आप सबने किया हुआ है कॉलेज में, इसको नॉर्मल टर्म्स में बंक मारना बोलते हैं, तो ये सबको प्रॉब्लम है मतलब। दूसरा आता है बच्चों अल्कोहलिज्म एंड ड्रग एडिक्शन, तो ये बेवड़े और चर्सी लोग होते हैं। सेक्सुअल ऑफेंसेस मतलब रेपिस्ट एंड ऑल, थेफ्ट चोरी करने वाले, रॉबरी या फिर मर्डर, या फिर बस किसी का भी प्रॉपर्टी जाके डिस्ट्रॉय करने का, किसी का बैग लेने का, चलो पूरा बुक्स हटा दो फाड़ के फेंक देना उसको, तो ऐसे बच्चों को हम लोग क्या बुलाते हैं, डेलिंक्वेंट्स। दूसरे होते हैं चलो डेस्टिट्यूट चिल्ड्रन। अच्छा, जस्ट थिंक लाइक एग्जांपल, जिन लोगों को बेसिक नेसेसिटीज नहीं मिलते बच्चों, जैसे फूड, क्लोथिंग, शेल्टर, हाँ, या फिर उनको भीख मांगनी पड़ती है बच्चों ड्यूरिंग देयर चाइल्डहुड फॉर देयर लाइवलीहुड, ऐसे उनको हम लोग डेस्टिट्यूट बुलाते हैं, भिखारी लोग। अच्छा, तीसरे होते हैं विक्टिमाइज पर्सन, जिनको सोशली एक्सप्लॉयट किया जाता है, इकोनॉमिकली एक्सप्लॉयट किया जाता है। पहले आते हैं चलो बॉन्डेड लेबरर्स, बॉन्डेड लेबरर्स ऑफ द पीपल। पहले जमाने में चलो जब जमीन खरीदी जाती थी तो जमीन के साथ में मजदूरों को भी खरीदा जाता था, और फिर आपने देखा रहेगा कोई मूवी, फिर उसके घर पे एक कोई एक जमींदार अमरीशपुरी वाला, और फिर उसके घर पे एक रामू काका रहता है, फिर रामू काका मरने के बाद रामू काका का बेटा भी उधर ही काम करता रहेगा, उसका बेटा भी उधर ही काम करते रहता है, क्योंकि उनके दादा परदादाओं ने कभी लोन्स लिया रहता है बच्चों, तो दे आर कॉल्ड बॉन्डेड लेबरर्स। फिर आते चाइल्ड लेबरर्स, बाल मजदूर, रेप विक्टिम्स, जिनका रेप हुआ है चलो, चिल्ड्रन फोर्स्ड इनटू बेगिंग, जबरदस्ती जिनसे भीख मंगवाई जाती है,
या फिर जो औरत लोगों को जबरदस्ती बच्चे लोग वेश्या व्यवसाय या फिर प्रोस्टिट्यूशन में लाया जाता है, वुमेन ट्राफिकिंग एंड चिल्ड्रन हु आर अब्यूज्ड फिजिकली, ऐसे लोगों को हम लोग विक्टिमाइज्ड पर्संस करके रिफर करते हैं चिल्ड्रन, राइट। एंड देन लास्ट वाला कैटेगरी है बच्चों विच आर कॉल्ड प्रॉब्लम चिल्ड्रन, इनके अंदर होते हैं बच्चों सोशल एडजस्टमेंट प्रॉब्लम्स, मतलब ना ही ऐसे बच्चे घर पे एडजस्ट कर सकते हैं, ये लोग स्कूल में जाएंगे तो टीचर लोगों को परेशान करके रख देंगे, बाहर जाते तो दोस्त लोगों को प्रॉब्लम। अच्छा मतलब उनका क्या होता है कि लाइक नॉर्मल बिहेव करने का तो हम लोग थोड़ा हटके बिहेव करते हैं, मतलब नॉर्मल से जाना उनके मतलब फॉर एग्जाम्पल दिमाग में होता ही नहीं है। सो अभी लॉकडाउन है चले तो बहुत सारे पेरेंट्स को ये रियलाइज होता रहेगा कि उनके बच्चे कितने बदमाश है करके, तो उनको अभी स्कूल के टीचर्स के ऊपर थोड़ा तरस आता रहेगा। अच्छा स्कूल के टीचर्स को लगता है कि ये लोग घर पे माँ बाप मतलब कैसे हैंडल करते रहेंगे, दे आर कॉल्ड प्रॉब्लम चिल्ड्रन करके बोला है तो दे लाइक टू गो आउट ऑफ द वे एंड क्रिएट सम जेन्युइन प्रॉब्लम्स। तो ऐसे बच्चों को काउंसलिंग की जरूरत होती है और फिर दे रिक्वायर सम सोशल इंटरेक्शन एंड पार्टिसिपेशन। ठीक है, देयर कुड बी अनदर क्वेश्चन चिल्ड्रन दैट्स डिस्कस हियर, सर्विसेज व्हिच आर अवेलेबल। तो बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स होते हैं जहां पे ऐसे लोगों को फाइनेंशियल एड दिया जाता है। अच्छा इट कुड बी लाइक ब्लाइंड लोगों का अलग इंस्टीट्यूट, फिर डेफ लोगों का अलग इंस्टीट्यूट, मेंटली रिटायर्ड लोगों के लिए अलग अलग स्कूल्स होते हैं, एंड गवर्नमेंट वुड बी ट्राइंग इट्स बेस्ट टू प्रोवाइड एज मच और एज मेनी फैसिलिटीज एज पॉसिबल टू दीज पीपल हु आर हैविंग एनी काइंड ऑफ डिसेबिलिटी चिल्ड्रन, इट्स लाइक फिजिकल डिसेबिलिटी और इट कुड बी मेंटल डिसेबिलिटी। सो यू कुड जस्ट रीड आउट दैट पैराग्राफ एंड अंडरस्टैंड व्हाट आर द सर्विसेज अवेलेबल चिल्ड्रन। इफ यू वांट टू गेट सम एमसीक्यूज देन जस्ट फोकस ऑन सर्टन इंपॉर्टेंट वर्ड्स दैट वी कम अक्रॉस and your book should be full of those MCQs, so you should be able to study it out, right? So I'm just going to wind it up here children with the first part of the second chapter that we have the concept of diversity. Okay, within one or two days children I will just come up with another chapter, we'll be just completing chapter number 5 jo political processes ke upar based hai, then chapter number 3 and 4 that should be the sequence that we have. So that's all for today children, thank you very much, bye everyone, take care, see you in the next lecture.